रुक जा, पीछे हो जा थोड़ा आयुष। वाओ नहीं पता। अरे पापा काम दो। वाओ गेम। वाओ गेम। क्या है? इधर दिखा तो दे। क्या है ये? गेम है। रुक जा देखते हैं। सील वगैरह इसकी इंटैक्ट है या नहीं है? यहाँ पे तो सील लगी हुई है। थोड़ा बहुत यहाँ से डैमेज है, हल्का फुल्का, बाकी तो ठीक ही है। हाँ खोल रहे हैं, रुक जा सामने से हट जा, वीडियो बन रहा है। हाँ आ जा इधर। ये तो मेरा है। ये नहीं मेला, ये मेला। अच्छा मेला तेरा है ये तो बेबी का है। कौन खेलेगा? मैं खेलूंगी इससे तो। मैं खेलूंगी मैं। ओहो ओहो ओ ये क्या कमाल है? क्या कमाल है? वेरी गुड, वेरी गुड। Nintendo Switch OLED मॉडल। रिमोट, इसका रिमोट पापा। हाँ निकाल ले। हाँ दे निकाल के। नहीं काटना नहीं उसको, खुला हुआ है वो। ला ये मैं ऐसे नहीं खेलूंगी। तुम खेलेगी? मैं पहले मैं खेलूंगी। वाह ये क्या है? ये चार्ज करने का। ये क्या करना है? हाँ सडोल में कमजोर हुई। Nintendo Switch। अब मेरे को काटूं। कंटिन्यू रखना का है। हाँ बस बाकी तो क्या क्या है और देख लेते हैं। हाँ घुमा गया। चार्जिंग ब्रेक, चार्जर है, HDMI केबल है, कंट्रोलर का सपोर्टर है, और ये हैंड ग्रिप्स है, और ये मैंने हाँ काट ये दिया। डॉकिंग स्टेशन। ठीक, ठीक है सब कुछ।